સુરત જિલ્લાના પલસાણાના ચલથાણ છોટી નહેર રોડ ઉપર ખુલ્લામાં ફેંકવામાં આવતા ગાયોના મૃતદેહ અને કચરાના ઢગલા આરોગ્ય અને પર્યાવરણ માટે ગંભીર ખતરો ઉભો કરી રહ્યા છે પલસાણાના ચલતાણ છોટી નહેર રોડ ઉપર ખાસ કરીને પૂર્વાચલ ઢાબાથી કીર્તિપટ્ટા મિલ સુધી ગાયોના મૃતદેહ ખુલ્લામાં મોટા પ્રમાણમાં કચરાના ઢગલા જોવા મળી રહ્યા છે

मैं महाकाल ग्रुप मंत्री हूँ जी कहाँ रहते हैं आप मैं सारोली रहता हूँ कुम्भरिया हम यहाँ से निकल रहे थे ऐसे घूमने के लिए जा रहे थे तब इधर रोड पे देखा कि यहाँ पे गाय मरी हुई पड़ी है तो रात को इधर फेंक के जाते हैं महीने में कम से कम पंद्रह से बीस गाय इधर फेंक के जाते हैं यहाँ से लोकल लोगों से पता चला है ये चीज का और यहाँ से जो तो सरपंच है और उनको भी कुछ करना चाहिए ऐसे फेंक के जावे वो तो अच्छा नहीं है जी आपका नाम जय श्री राम जय गो माता मेरा नाम कृष्णा ठाकुर है हम लोग यहाँ से घूमने के लिए निकले थे तो हमने देखा कि यहाँ पे गाय पड़ी यहाँ पे कचरा पड़ा है गाय देखो ऐसा कचरा खाती है बीमार पड़ती है यहाँ के जो लोकल है वैसे गाय मरी मर जाती है तो यहाँ फेंक के चले जाते हैं तो थोड़ा पुलिस प्रशासन से हमारा निवेदन है कि थोड़ा ध्यान दीजिए लोकल लोगों को थोड़ा देखिए कि कौन फेंक रहा है कौन नहीं फेंक रहा है आप कहाँ के रहने वाले तो हम लोग सारोली कुम्भारिया से रहते भैया और कौन सा संस्था है विश्व हिंदू परिषद गोडादरा जिला और क्या ये जो गौ माता को इस तरह का फेंका जाता है क्या बोलना चाहेंगे आप क्या ये सब देखो बंद करवाए क्योंकि गौ हमारी माता है देखो ऐसे कचरा खाती है या कोई फेंकने की जगह उनको मर जाती है तो उनका अंतिम संस्कार कीजिए ब्यूरो रिपोर्ट दिव्यांग न्यूज सूरत